राम राम भैया, जय गौ माता। ये एक थर्ड इलेक्ट्रिशियन की गाय है जो बिये हुई है। नीचे मेल काफ है। 14 लीटर मिल्क अभी तैयार है। ले। 14 लीटर मिल्क अभी तैयार है। ये इसका मेल का बहुत ही अच्छी बॉडी स्ट्रक्चर है, बहुत ही अच्छा थन है। थर्ड इलेक्ट्रिशियन की है। ले। सेल के लिए है, किसी भी भाई को चाहिए तो संपर्क कर लेना भाई। थर्ड इलेक्ट्रिशियन की 14 लीटर मिल्क का भी तैयार है। इस वीडियो में 2 गाय दिखाएंगे, एक तो ये है, एक फर्स्ट इलेक्ट्रिशियन वाली है। ये वाली फर्स्ट बार डिलीवरी होगी। जो गिर में है, बहुत ही अच्छा थन बना रही है। हफ्ता 10 दिन में डिलीवरी हो जाएगा इसका। अभी आई है तो डर रही है, थोड़ी चमक रही है, बिल्कुल शांत और स्वभाव की है। जो किसी भी भाई को चाहिए तो कांटेक्ट कर लेना भाई। राम राम भाई।